हेलो दोस्तों, तो एस अल्ट्रा जो सिम वाली हैं तो वो स्मार्ट वॉच आ चुकी है। जो भाई लेना चाहते हैं तो इसके अंदर चलने वाला है यूट्यूब, व्हाट्सएप, फेसबुक, सब ऑल टोटल प्ले स्टोर वगैरह जो भी आप चलाना चाहते हैं मोबाइल के अंदर जो चलता है वो सब इसके अंदर चलने वाला है। तो आप इसके अंदर गेम डाउनलोड कर सकते हो, व्हाट्सएप चला सकते हो, यूट्यूब चला सकते हो और सिम कार्ड लगा सकते हो और गेम खेल सकते हो। तो ये मात्र आपको ऑफर के अंदर अभी मिल रही है 3300 रुपये में। तो स्टॉक लिमिटेड है, तो जिस भाई को लेना जल्दी से ऑर्डर करें, मैसेज करें।